चलो वीडियोस ऑन ऑल ऑफ यू. सम नंबर 46. ओके 46 सम. राजा रानी एंड कंचन. पार्टनर्स नेम्स आर राजा रानी एंड कंचन. राइट दैट डाउन. Raja, Rani and Kanchan. Sir, Dishita is facing some network issues, so she'll join in finally. Dishita, na? Yeah. Come on, keep the videos on. Mahek, Mirag, Pearl, Bansi, Nishi. We are doing 46. Sum number 46. Look at the sum. Do you have cash or bank? Check. कैश कैश ओके. अभी ये क्लिक हो जाना चाहिए. सो सबसे पहला कैश बनाना है कि बैंक. सो यू हैव टू मेक कैश अकाउंट. सेकंड थिंग बैलेंस शीट डेट. व्हाट बी द डेट ऑफ बैलेंस शीट आफ्टर एडमिशन. बैलेंस शीट एज ऑन व्हाट बी द डेट. क्या होगा? 1/1/18 बराबर है. क्वेश्चन का डेट का एक दिन बाद. दैट इज योर डेट ऑफ बैलेंस शीट 1/1/18. इज दैट राइट? नाउ गो टू योर फर्स्ट स्टेप. व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप? बैलेंस शीट. बैलेंस स्टार्ट विद द ओपनिंग बैलेंसेस. गो टू कैश अकाउंट. राइट डाउन टू बैलेंस ब्रॉट डाउन. कैश वॉज 3000 इन द हैंड. ठीक है. And partners capital में भी balance आ जाएगा. There is no current account, only capital. Raja and Rani 14,000 and 7,000. Kanchan का obviously opening capital nil होगा. Obviously opening capital nil होगा because ये पुराने partner का balance होने वाला है यहाँ पे शुरुआत में. Problem start करते वक्त. What is the second step? Old reserves and losses. Distribution of old reserves and losses. So check in the balance sheet and tell me, do you have any reserves or losses? General reserve. Can see general reserve. Which side of capital do you distribute it on? Credit side. By general reserve account. Which ratio you do it on? Do it with? Old ratio. Old ratio. ध्यान से ऊपर पढ़ना सब लोग. क्या दिया हुआ है regarding old ratio? Raja and Rani were partners sharing profits and losses in the proportion of their capitals in the partnership form. So their profit sharing ratio is in the proportion of capitals. What are their capitals? 2:1. 14,000 and 7,000, that makes it what? 2:1. Hope all of you got that. So what's your original old ratio, profit sharing ratio? It is 2:1. So 2:1 mein divide karna hai. Aapko general reserve hai 6,000 rupay. 6,000 rupay ko agar do 2:1 में करोगे तो आई थिंक यू गेट 4,000 एंड 2,000. 6,000 इंटू 2/3 एंड 4,000. 6,000 इंटू 1/3 बराबर 4,000 एंड 2,000. इज दैट क्लियर? द फर्स्ट स्टेप वाज ओपनिंग बैलेंस. सेकंड स्टेप वाज जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड. डू यू फाइंड एनी अक्यूमुलेटेड लॉस पीएनएल अकाउंट ऑन द एसेट साइड? नथिंग. द रिजर्व्स एंड लॉसेस वो स्टेप हो गया. ओपनिंग बैलेंस हो गया. व्हाट इज द थर्ड स्टेप? न्यू पार्टनर्स कैपिटल. चेक व्हाट इज द कैपिटल ऑफ कंचन. व्हाट कैपिटल इज कंचन गेटिंग इनटू द बिजनेस? चेक 12,000 एज कैपिटल. वेरी फर्स्ट पॉइंट दे हैव गिवन. ओके सो 12,000 का कैपिटल है. व्हाट बी द जर्नल एंट्री फॉर 12,000 का कैपिटल? कैश टू कंचन. कैश कैश कंचन कैपिटल. तो कैश में आएगा टू कंचन कैपिटल और कंचन कैपिटल में आ जाएगा बाय कैश 12,000. सेम थिंग वी आर डूइंग. फर्स्ट स्टेप ओपनिंग बैलेंस. सेकंड स्टेप रिजर्व. फर्स्ट स्टेप कैपिटल. लेट्स मूव टू द वेरी इंपॉर्टेंट ऑल द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप ऑफ द सम. व्हाट इज द फोर्थ स्टेप? गुडविल. गुडविल है. ओके गुडविल है.
Try to identify the case looking at the problem. Which case of goodwill is this? Case one. Mitcha, please pay attention. Which case of goodwill is that? Case one or case two? Please check, all of you. Check. Come on. First case. Case one. Is that case one? Yes. Pakka? Yes. How do you recognize? Padho. Goodwill of the firm is valued at 2 years' purchase of the average profit of last 4 years. Kanchan is to bring the amount of her goodwill in cash. Underline that state. Bada underline. Kanchan is to bring her share of goodwill in cash. Kanchan is to bring her share of goodwill in cash. That's your indicator that it is case one. What's your indicator of case two? How do you determine whether it is case two? If at all, they are withdrawing. So check any mention of withdrawal in the sum. Have they mentioned anywhere that it is withdrawn? No, right? No mention of withdrawal. That means it is case one only. One. Still case one. But the thing is, the main problem is, do you know what is the amount that Kanchan is bringing into the business? You have to calculate that. Yaad hai ek sum mein humne kiya tha, goodwill 2 year, 2 times the average profit of last 3 years. Yaad hai? Basically, goodwill kya hota hai? Goodwill profits hota hai. Aur wo kaise value karna hai, ye aapko question mein de diya hai. Dekho kaise karna hai. Goodwill of the firm, underline that goodwill of the firm also. Please underline that goodwill of the firm. Goodwill of the firm wala phrase ko underline karo. Goodwill of the firm is valued at 2 years' purchase of the average profits of last 4 years. Now, what are last 4 years' ka profits? Do you know them? Yes, it's given in that below. So, please make a working note for the last 4 years' profits. Please make that working note for last 4 years' profits. The years are 2014. Ye working note banani hai sabko. 2014, 2015, 2016, 2017. 2014 mein 18,000 ka profit tha. 2015 mein bhi 18,000 ka profit tha. 2016 mein loss tha 9,000 ka. What will you do with loss? Loss also you will add. Minus. What are losses? Basically negative profits. Obviously, if you have made a loss in a particular year, it's bound to be some decrease in your name or goodwill, whatever stuff it is. Okay. So it's pure logic. If your profits are increasing, your goodwill is increasing. If your profits are decreasing, your goodwill is decreasing. It's as simple as that. Okay. There cannot be a negative goodwill. Jada se jada goodwill zero ho sakta hai. So profit loss sab mila ke zero ho sakta hai kabhi kabhi. Yahan par zero nahi milega aapko. 2017 mein wapas 21,000 ka profit. Now 11,500. What's your total first 36? 57,000 minus 57,000, and then after subtracting, we are getting 46,000. 46,000 is your 36. So 48,000. 1 minute. 36 minus 9 is 27 plus 21. 48. Yeah. 48,000 is your total. You got it? Profit add karna hai, loss minus karna hai. Yahan par sum mein wohi main important cheez hai. Profit add karna hai, loss minus karna hai. Profit matlab goodwill, loss matlab negative. Minus karna hai. Ka. Utna kam ho gaya. Average calculate karna hai. You know, calculate average profits, right? 48,000 divided by 4. Right. 12,000 is average profit. Now, if you check properly, what is the goodwill of the firm? First line they have given. What is the, how is it valued? It is 2 years purchase. What do you mean by 2 years purchase? Divide by 2. Multiply by 2. 2 years purchase means multiply by 2. 3 years purchase means multiply by 3. 4 years purchase means multiply by 4. 2 times, 3 times, 4 times. का लॉजिक क्या है कि जो ओल्ड पार्टनर्स हैं, कौन है वो ओल्ड पार्टनर्स, अपने
राजा और रानी, राजा और रानी जो है ये कंचन को बोल रहे हैं कि भाई हमारा जो बिजनेस है ये हर साल 12,000 का प्रॉफिट कमाएगा, गारंटीड कमाएगा। कितने सालों तक कमाएगा? 2 सालों तक, अगले दो साल तक, क्योंकि पिछले साल 4 साल में अपने इतना एवरेज कमाया ही है 12,000, तो अगले 2 साल में भी हम लोग एटलीस्ट 12,000 के आसपास कमाने वाले, ऐसा ये लोग कंचन को बोल। 2 साल तक गारंटीड हम लोग 12-12 कमाएंगे, और ये 12-12 गारंटीड कमाने वाले हैं, और ये 12-12 हमारे नाम का पैसा है, ये 12-12 हमारे नाम का पैसा है, इसमें कंचन का कोई हिस्सा हक नहीं है, ये 12-12 पूरा हमारे नाम का पैसा। इज इट क्लियर? तो इसका मतलब कंचन को जो भी हिस्सा मिल रहा है आउट ऑफ दिस 12,000 फॉर द नेक्स्ट 2 इयर्स, क्या वो उसकी मेहनत का पैसा है, क्या वो पुराने पार्टनर्स के नाम का पैसा है? ओल्ड पार्टनर्स के नाम का पैसा है। तो 12-12 2 साल के लिए, सो पहले लिख लो टोटल गुडविल इज 12,000 इंटू 2, 2 साल का टोटल गुडविल मतलब टोटल प्रॉफिट्स आर 24,000। तो क्या कंचन, सोचना थोड़ा दिमाग लगाना, क्या कंचन ये 24,000 अभी के अभी दे देगी ओल्ड पार्टनर्स? 8,000 तो कंचन को बैठे बैठे कितना मिलने वाला है? 24,000 का 1/4 मिलने वाला है। यस और नो? पहले साल 12,000 का 1/4 3,000 मिलेगा, नेक्स्ट ईयर 12,000 का 1/4 3,000 मिलेगा, तो 2 साल में कितना मिलेगा? 6,000 मिलेगा। कंचन को कितना मिलने वाला है? 6,000 मिलने वाला है शेयर ऑफ प्रॉफिट। सो वो 6,000 कंचन की मेहनत का पैसा नहीं है, वो 6,000 राजा और रानी के नाम और रेपुटेशन के वजह से आया हुआ पैसा। तो कंचन विल हैव टू गिव राजा रानी हाउ मच? विल शी गिव 24,000 और विल शी गिव 6,000? फ्यूचर में जो बैठे बैठे मिल रहा है 2 साल तक, वो अभी के अभी दे देगी राजा रानी को। इधर लिखने का कंचन्स शेयर ऑफ गुडविल, कंचन्स शेयर ऑफ गुडविल is 24,000 का 1/4 which comes to 6,000। अपना final answer is this, कंचन कितना पैसा देगी राजा और रानी को मिला के? 6,000। is this clear? logic समझा पूरा कैसे किया मैंने? goodwill कुछ नहीं है, goodwill मतलब profits। okay, आप में से कोई मेरे business में आना चाहता है, मैं क्या बोलूंगा? भाई मेरा business का profit अगले 2 साल तक 50,000 रुपया है, अगले 2 साल मतलब पहले साल 50,000, नेक्स्ट ईयर 50,000, 2 साल के ऊपर मैं 1,00,000 रुपया कमाऊंगा। अगर आप एडमिट हो रहे हो और आपका शेयर 1/5 है, तो आपको फ्यूचर प्रॉफिट मतलब 1-2 साल के ऊपर, 2 साल के ऊपर आपको 1/5 मिलेगा। 1,00,000 रुपीज का 1/5 होता है 20,000, वो आपका मेहनत का पैसा नहीं है, मेरे नाम का पैसा है। आप एडवांस में मुझे वो 20,000 दे दो, वो हो गया शेयर ऑफ गुडविल। अगले 2 साल तक नेट नेट कंचन को कुछ मिलेगा? Will Kanchan get anything for the next 2 years? Net, net, nothing. No. Nothing. Because she has already given 6,000 in advance, and next 2 years she'll be earning 3,000 as the share of profit. Is this part clear? How to calculate the share of goodwill? Any doubt in this? Sorted? Share ढूंढना है, total goodwill नहीं ढूंढना है, ये total firm का profit है, जो average average किया ना business का profit. टोटल प्रॉफिट कंचन नहीं देगी, टोटल में राजा को भी कुछ मिलेगा, रानी को भी कुछ मिलेगा, कंचन क्या देगी? जो कंचन को मिलने वाला है, जो कंचन को खुद को मिलने वाला है, वो पैसा राजा और रानी को दे देगी। ओके, अब मुझे बताओ केस वन था, विड्रॉन तो है नहीं, तो हाउ मेनी एंट्रीज इन केस वन? 2 एंट्री। व्हाट इज द फर्स्ट एंट्री? कैश कैश में 2 गुडविल 6,000 और गुडविल में बाय कैश 6,000। व्हाट इज द सेकंड एंट्री?
goodwill to old part. Old part. पैसा लाएगा न्यू लेकिन बन जाएगा ओल्ड का. सो गुडविल टू राजा कैप टू रानी कैप. व्हाट रेशियो यू डिस्ट्रीब्यूटेड? सैक्रिफाइस रेशियो. केस वन केस टू एसएस सैक्रिफाइस रेशियो. व्हाट इज योर सैक्रिफाइस रेशियो? चेक इन द प्रॉब्लम एनी इंफॉर्मेशन अबाउट सैक्रिफाइस रेशियो. सेम एज ओल्ड रेशियो. सेम एज ओल्ड रेशियो. वेरी गुड. व्हाट वाज द ओल्ड रेशियो? वो भी तो नहीं दिया. 2:1. रेशियो ऑफ कैपिटल्स राइट. 2:1. So you divide the 6,000 in the ratio of 2:1, you get what? 4,000 and 2,000. 6,000 into 2/3 and 6,000 into 1/3. What is the corresponding entry? Goodwill mein 2 capital. So capital mein what do you get? By goodwill. By goodwill, 4,000 and 2,000. 4,000 will go to Raja and 2,000 to Rani. That's your goodwill ka note and that's your goodwill ka amount. Is this part clear? All of you got this? Comfortable now, goodwill? Or exam may be majority chance, 80% chance, 80-85% chance are of case 1 and case 2. Or 2 cases bhi hai, or 3 cases hai, 3, 4 and 5. 5 mein no entry hota hai. 3 and 4, there are 2 more cases which we'll be discussing. Either today or tomorrow, I'll start with 3 and 4 case. 1 or 2 ke saath barabar se fit ho jao, phir 3 or 4 mein aap easy ho jayega aapke liye. अभी थर्ड एंट्री तो है नहीं गुडविल के. आ जाओ रिवैल्यूएशन पे. फिफ्थ स्टेप इज रिवैल्यूएशन. रीड करते जाओ सम और ढूंढो. कांचन इज टू ब्रिंग 12,000 एज कैपिटल फॉर 1/4 शेयर इन द प्रॉफिट्स. वी सॉ दैट गुडविल ऑफ द फर्म बी वैल्यूड. कांचन शेयर इज टू बी ब्रॉट इन कैश. प्रॉफिट्स ऑफ द पास्ट इयर्स ऑल दीज थिंग्स आर गिवन टू यू. वी डिड दैट. द स्टॉक इज वैल्यूड एट 110% ऑफ इट्स बुक वैल्यू. अब ये थोड़ा क्रिटिकल है. देखो ध्यान से देखो. Stock is valued at 110% of its book value. ऐसा दिया है. Is to be valued के past tense है. Is valued. Is valued. मतलब already valued. So that means overvalued. Past tense. कल क्या था याद है? Overvalued, undervalued. तो statement पढ़ के बताओ. Stock is to be valued. Future में करना है 110%. Is value. What have they given? दस टके से कम नहीं करना है. 10% ज्यादा है but directly you cannot subtract 10% because 110 में से 10% subtract करोगी ना तो you get 99. 110 का 10% is 11. You cannot do that way. तो हुआ क्या है? Stock is valued at 110%. ध्यान से देखना. Is valued का मतलब already overvalued है. पास्ट टेंस. गलती से हमने 110% बता दिया स्टॉक का वैल्यू. तो कैसे सॉल्व करना है? यू हैव टू मेक अ वर्किंग नोट. व्हेनेवर इट इज ओवरवैल्यूड अंडरवैल्यूड इन परसेंटेज फॉर्म यू नीड टू मेक अ वर्किंग नोट. कैसा करने का? ओरिजिनल एंड ओवरवैल्यू ऐसा लिखने का. ओरिजिनल एंड ओवरवैल्यूड. ओरिजिनल वैल्यू अगर 100 रुपया थी टेक एन अजम्पशन ऑफ 100 तो ओवरवैल्यूड है 110. आपने गलती से 110 बता दिया. कैसे पता चला गलती से? पास्ट ओवर वैल्यूड इज वैल्यूड ऑलरेडी. वैल्यूड मतलब इट इज ऑलरेडी डन. गलती से ज्यादा बता दिया है तो 100 रुपीज को आपने गलती से 110 बता दिया. अभी आपको उसको वापस 100 पे लाना है. चेक द वैल्यू ऑफ स्टॉक इन योर बैलेंस शीट. चेक द वैल्यू ऑफ स्टॉक इन योर बैलेंस शीट. आई थिंक इट इज 11,000 राइट. That 11,000 is not the correct value. That is the wrong value. क्योंकि आपने overvalue कर दिया. तो ये 110, ये जो overvalued है, इसके नीचे लिखने का 11,000. तो 100 कितना? Actual value of stock क्या होगा? 10,000. It would be 11,000 into 100 upon 110. That would be 10,000. समझा? So 10,000 is the value of stock. Actual value is 10,000. आपने गलती से 11. कैसे पता चला गलती से 11? Past valued, overvalued, undervalued, valued, is valued, was valued. ये सब हो चुका है. समझा? यही अगर is to be valued दिया होता तो 110%. Is to be valued दिया होता तो क्या करने का? 10% appreciate. Simply add 10%. Appreciated by 10. Simple. फ्यूचर दिया है तो डायरेक्टली कर देने का.
पास्ट में दिया तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने का. सपोज ऐसा दिया होता, स्टॉक वॉज वैल्यूड एट 90% ऑफ इट्स बुक वैल्यू, स्टॉक वॉज वैल्यूड एट 90% ऑफ इट्स बुक वैल्यू, तो कैसा करने का? ओरिजिनल वैल्यू 100, आपने गलती से 90 बता दी, 90 के नीचे क्वेश्चन वाला वैल्यू लिखो, क्रॉस मल्टीप्लाई. वैल्यूड, अंडर वैल्यूड, ओवर वैल्यूड, पास्ट टेंस है तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके. अज्यूम इट इज 100 रुपीज द करेक्ट वैल्यू, राइट डाउन द ओवर वैल्यूड, राइट डाउन द अंडर वैल्यूड, वॉट एवर इट इज, क्रॉस मल्टीप्लाई, गेट द आंसर. गॉट इट? ओवर वैल्यूड, अंडर वैल्यूड, पास्ट टेंस, पास्ट टेंस में जो भी दिया उसके लिए हमेशा क्रॉस मल्टीप्लाई, फ्यूचर दिया तो डायरेक्टली. तो मुझे एक बात बताओ, स्टॉक एक्चुअली 10,000 बनाने का है, फ्रॉम 11 10 करना है, तो बढ़ाना है कि कम करना? We have to reduce by 1,000. We have to reduce by 1,000. तो इधर लिखना स्टॉक 11, 11 वॉज द रॉन्ग वैल्यू, ओवर वैल्यूड था, अभी 1,000 रुपए से कम करना है, ये हो जाएगा 10,000. बराबर है? And what will be the second effect of this? Second effect किधर जाएगा इसका? Revaluation. To stock account one. Got it? Revaluation में जाएगा to stock account one. आगे भी आएगा overvalued, undervalued. Past tense है तो ख्याल रखना. Okay? Amount दे दिया तो लफड़ा नहीं है. पिछले समय amount था. याद है furniture undervalued by 3,000. तो हमने directly 3,000 से बढ़ा दिया था. Amount में लफड़ा ही नहीं है. परसेंटेज आया तो 100 लेके करना है. ओवर वैल्यूड, अंडर वैल्यूड, हमेशा 100 लेके करना है. बिल्डिंग एंड फर्नीचर टू बी डेप्रिशिएटेड बाय 10%. कुछ समझ रहा है? टू बी डेप्रिशिएटेड मतलब अभी कम करना है, फ्यूचर में कम करना है, तो डायरेक्टली कम कर देना, उसमें कोई लफड़ा ही नहीं है ओवर वैल्यूड अंडर वैल्यूड का. फर्नीचर है आपका ओरिजिनल 2,000, उसको क्या करना है आपको? फर्नीचर आपको डेप्रिशिएट करना है 10%. Less revalued 10%, 200 out of column 1800. What is the second effect? Revaluation debit side to furniture. And what else? Building is to be depreciated by 10%. So building ki original value was 8,000. Aapko kya karna hai? 10% se kam karna. ठीक है, 800 रुपए से कम करना है, ये हो गया 7,200. और ये क्योंकि लॉस है, बिल्डिंग भी कम हो गया, तो रिवैल्यूएशन में आ जाएगा टू बिल्ड. इज दैट क्लियर? सर, वी कैन राइट डेप्रिसिएशन. यू कैन राइट डेप्रिसिएशन, नो प्रॉब्लम. अदरवाइज कॉमन टर्म रिवैल फॉर ऑल. अच्छा, डू यू फाइंड एनी एक्स्ट्रा एंट्रीज? एसेट टेकन ओवर, लायबिलिटी टेकन ओवर, एसेट सोल्ड ऑफ, लायबिलिटी पेड ऑफ, चेक कुछ दिया? कैपिटल अकाउंट ऑफ ऑल द पार्टनर्स ऑफ द न्यू फर्म टू बी एडजस्टेड इन न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बाय मेकिंग द एडजस्टमेंट्स इन कैश एंड टेकिंग द बेस एज कंचन्स कैपिटल. आई डोंट नो व्हाट इज दिस, यू नो व्हाट इज दिस लास्ट एडजस्टमेंट? प्रोपोर्शनल कैपिटल एडजस्टमेंट. याद आ रहा है कुछ? कल हमने किया था ये प्रोपोर्शनल कैपिटल एडजस्टमेंट. पहले बताइए विच रेशियो डू वी नीड फॉर प्रोपोर्शनल कैपिटल एडजस्टमेंट? New ratio. So make a working note for new ratio. How will you calculate the new ratio? Old ratio diya hua hai, 2:1. Sacrifice ratio kuch nahi diya. Assume it is equivalent to old ratio. Kanchan ka share diya hua hai. That's 1/4. Actual sacrifice ratio dhoondna hai. What is the formula? Actual sacrifice ratio. Share into sacrifice ratio for Raja and Rani. Raja and Rani will sacrifice. That would be 2/3 into 1/4. 1/4 ka 2/3. 2/12. And 1/4 ka 1/3. That is 1/12. So 2/12, 1/12. That's our actual SR. And NR. What is NR equal to? NR is OR minus SR. NR will be of three partners, Raja, Rani and Kanchan. So Raja ka, it should be 2/3 minus 2/12, LCM is 12, 4 to the 8 minus 2, 6/12.
1 by 3 minus 1 by 12, LCM is 12, 3 ko banana hai, to usko 4 kar do, 4 minus 1 by 12, that is 3 by 2. And Kanchan ka aayega apka 1 upon 4, to 12 banana hai, to 3 by 3 se rationalize karo. So this should be 3 by 12. So I think my new ratio is 6:3:3, which is equivalent to 2:1. Is that right? 2:1:1 is my sacrifice. 2:1 is my new ratio. You got that? Is this clear? Barabar hai? 2:1:1. Abhi proportionate capital adjustment ka main working note bana raha hun. Working note number four. प्रोपोर्शनेट कैपिटल एडजस्टमेंट याद है आपको कल भी किया था हमने प्रोपोर्शनेट कैपिटल का मीनिंग का मतलब क्या हुआ कि भैया आज के बाद द कैपिटल्स वुड बी केप्ट इन द प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो सो किसी का एक्स्ट्रा फायदा नहीं किसी का एक्स्ट्रा नुकसान नहीं बराबर है कल हमने तीन प्रॉब्लम्स किया था बेस्ड ऑन द सेम कंसेप्ट राजा रानी Kanchan, the new ratio between them is 2:1:1, and whose capital will you take as base? Iska capital Kanchan. Kanchan ko. Nahi diya hota to bhi hum Kanchan ka hi capital base. We don't have an option. So how much is Kanchan getting? As the capital. 12,000 for one part. So how much should be Rani's capital accordingly and how much should be Raja's capital accordingly in the new profit sharing ratio? Can you tell me? 24 hoga Raja ka aur Rani ka 12. Kaisa mila cross multiply? 12,000 into 1 upon 1 and 12,000 into 2 upon 1. Barabar hai? One part ka 12. So one part ka 12, two parts ka 24. Is that clear? अब ये कहाँ लिखना है वेयर डू यू राइट दिस अरे एक मिनट मैंने प्रॉफिट लॉस नहीं ढूंढा था ओ सॉरी पहले प्रॉफिट लॉस ढूंढ लो फिर प्रोपोर्शनेट कैपिटल करना तो गड़बड़ हो जाएगा कैपिटल में पहले लॉस रिवाल का ट्रांसफर कर लो दिस इज 2000 बाय पार्टनर्स कैपिटल प्रोपोर्शनल कैपिटल एकदम एंड में करना है आपको याद रखना इज राजास कैपिटल रानीस कैपिटल इज लॉस 1333 एंड 666 1332 और 666 ठीक है एक रुपया ऊपर नीचे इट इज फाइन तो बाय पार्टनर कैपिटल का पार्टनर कैपिटल में 2 रिवैल ये लॉस ट्रांसफर कर देना 1333 एंड 667 Yeah, 1334 and 666. So 1333 and 667, that's your loss. Abhi aapne proportionate capital karna hai, end mein karna hai, ekdam end mein. Haan. So instead of revaluation, can we write to net loss account? No, because net loss is not an account. Here we are skipping all the temporary account, which we used to write in final account. Gross profit, gross loss, net profit, net loss. Wo likhna hi nahi. Directly the actual accounts. Actual account are what? Reval and capital. रिवाल में टू कैपिटल में बाय डायरेक्ट आइदर यू राइट रिवैल्यूएशन और यू यूज पीएनएल एडजस्टमेंट या फिर रिवैल्यूएशन अब आपको प्रोपोर्शनेट कैपिटल करना है प्रोपोर्शनेट कैपिटल जो आपको मिला है दैट इज 24:12:12 वेयर डू यू राइट दैट 24:12:12 कैपिटल अकाउंट में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन भी राइट था ब्रॉट डाउन नहीं कैरेट डाउन क्लोजिंग बैलेंस बना देना है 24,000 and 12,000 ये लिख दो 24:12:12 ठीक है अब आपको बंद करना है कैपिटल को और चेक करना है जो भी डिफरेंस है हाउ आर यू गोइंग टू एडजस्ट दैट डिफरेंस कैश करंट और लोन टेल मी कैश क्वेश्चन में दिया हुआ है कैश ओके सरप्लस या डेफिसिट would be in cash. Credit side bada hai to kya hoga? Credit side bada hai to kya bola jata hai? Credit is greater than debit. It is surplus. So we will pay it off. Idhar aayega difference.
और डेबिट इज ग्रेटर देन क्रेडिट तो इधर आएगा, दैट वुड बी डेफिसिट. ओके, वो पैसा मंगवा लेंगे. बोथ हैव डेफिसिट. बोथ आर डेफिसिट. चलो राजा का तो डेफिसिट ही है. 25333 इधर आ रहा है. तो बाय व्हाट, बाय व्हाट, बाय व्हाट, बाय कैश, इज दैट राइट? पैसा ले लिया. इसका कम था ना कैपिटल, को प्रोपोर्शनल बनाने के लिए घर से लाना पड़ा पैसा. सो बाय कैश. ओके, कितना लेके आएगा? 3333 बराबर है. You subtracted credit from the debit, na idhar credit ka total subtract kiya. Anything, whichever side is greater. Debit bada hai to debit minus credit. Credit bada hai to credit minus credit. Difference hi dhoondna hai. Simple. Take everything in debit minus credit. Sab kuch le lene ka. Everything. Normally karte ho na debit minus credit. Waise hi sab kuch. So, mila 3333. Similarly, Rani ka which side is greater? 1667. So also is debit. 12667 इनका एक्चुअल कैपिटल कम था. एक्चुअल कम था तो इनको बोला लेके आओ पैसा. राजा रोते रोते 3333 लेके आया बिजनेस कैश टू कैपिटल. और रानी भी लेके आई रोते रोते 1667 इनटू द बिजनेस कैश टू कैपिटल. ये पैसा लाने के बाद ऑटोमेटिकली ये बैलेंस हो गया आपका 24 12 and 12. आज के बाद प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में ये पैसा नहीं लाते तो डिसप्रोपोर्शनेट था. राजा और रानी का फायदा हो जाता, अनड्यू एडवांटेज हो जाता, और नया पार्टनर जो है नई पार्टनर कंचन का नुकसान हो जाता. उसका कैपिटल ज्यादा था कंपेरिजन टू प्रॉफिट. What is the corresponding entry? Where will you show this cash, buy cash guy? In cash account or debit side. In cash account debit side. 2, Raja Cap, 3333, and 2, Rani Cap, 1667. Cash mein debit side pe aa jayega, 2 Raja Cap, 2 Rani Cap. Samjha? यही अगर करंट या लोन होता तो वुड इट वुड हैव गॉन वुड हैव बीन गॉन इन योर कैश अकाउंट. नो, इट वुड डायरेक्टली अफेक्टेड एसेट्स. इट वुड डायरेक्टली हैव गॉन टू योर बैलेंस शीट एसेट. बाय करंट होता तो एसेट, बाय लोन होता तो भी एसेट. बराबर? तो लेना बाकी है. ये ले लिया, ताबड़तोब पैसा मंगवा लिया कैश टू कैपिटल और बस खत्म. कैश में करस्पॉन्डिंग एंट्री आ गई. अभी आप बैलेंस शीट बना सकते हो, कैश को बैलेंस कर सकते हो. What is the balance in cash? Find out and 26,000. Capital ko leke jao idhar, partners capital account. Cash balance is 26,000. Raja cap, Rani cap, Kanchan cap, 24, 12, 12. It's 48. And this is cash 26. Goodwill is 6,000. No balance, no difference. It's 6,000. And then you go for your what do you say? Balance sheet. Compare it. Building likh diya aapne, furniture likh diya hai, debtors. नहीं लिखा है, डेटर्स लिख दो कॉपी करके एज इट इज 16,000. स्टॉक लिख दिया, कैश लिख दिया, कैपिटल लिख दिया, जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड, बिल्स पेबल, क्रेडिटर्स नहीं लिखा है तो एज इट इज 3,000 आर बिल्स पेबल एंड क्रेडिटर्स आर 10,000. सो योर बैलेंस शीट शुड टैली, टैलीज ऑन 61,000. टैलीज ऑन 61, इज दैट राइट? 61,000 is your tallying amount of balance. Dekh lo sir. And draw a journal for 1.5 side journal.
one and a half side journal talker lo. Exams mein proportionate capital ke saath journal aata nahi hai. Okay, this is just for practice by chance. Suppose pooch liya to you should not be in a fix. सर इसमें नरेशन के बिना लिखेंगे तो चलेगा, एक ही पेज का जाता है। नरेशन शॉर्ट में दो-दो वर्ड में मेंशन कर दो, दैट यू कम टू नो व्हेन यू रिवाइज। टेल मी कौन सा ऑर्डर में करना है जर्नल? सेम ऑर्डर ऑफ लेजर, फर्स्ट एंट्री ओपनिंग बैलेंस। वुड यू हैव एनी जर्नल एंट्री फॉर ओपनिंग बैलेंस? नो। सेकंड क्या किया था हमने? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिजर्व, जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट राजास कैपिटल टू रानीस कैपिटल। जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट 6000 टू राजास कैपिटल 4000 टू रानीस कैपिटल 2000। लिख दो जनरल रिजर्व डेबिट 6 टू राजास कैपिटल 4 टू रानीस कैपिटल 2। General reserve to Raja to Rani 642 being general reserve distributed. Short में लिख दो general reserve distributed, इतना लिख दो general reserve distributed, general reserve distributed, ठीक है। Second one क्या आएगा after general reserve? Then the third entry is for goodwill after this. So case one tha, ye raha. Kya hoga entry? Cash to goodwill 6000. Short mein likho goodwill brought in cash. Cash to goodwill 6000, goodwill brought in cash. Cash to goodwill 6000, goodwill brought in cash. Fourth entry. क्या होगा? Goodwill to old partners. Goodwill to Raja Rani. Goodwill to Raja Cap to Rani Cap. Goodwill distributed. Goodwill distributed. Goodwill to Raja Cap to Rani Cap. Goodwill distributed. ठीक है? Goodwill के बाद revalue था. Revalue में खाली debits थे. तो wait. Okay. Goodwill to Raja Cap to Rani Cap लिखा 642 goodwill distributed. Fifth entry क्या होगा? Anyone? Revalue to stock to furniture to building. Revalue to stock to furniture to building. Stock furniture building revalue. Revalue to stock to furniture to building. Stock furniture building revalue. Revalue to stock to furniture to building. Stock furniture building revalue. Okay. What about credit of revalue में कुछ नहीं है, extra entries कुछ नहीं है, asset liability taken over paid off. तो next entry आपका profit या loss क्या होगा? ये sixth entry will be your entry for loss. Raja cap Rani cap to revaluation. Raja Rani to revalue. राजा रानी टू रिवैल। तो फिफ्थ नहीं ना, पहला गुडविल वाला नो रिवैल नो नरेशन बोलो ना। गुडविल डिस्ट्रीब्यूटेड, पहला गुडविल ब्रॉट इन कैश, फिर गुडविल डिस्ट्रीब्यूटेड। रिवैल का, रिवैल का तो स्टॉक फर्नीचर बिल्डिंग रिवैल्यू कॉमन सबका, स्टॉक फर्नीचर बिल्डिंग रिवैल्यू। राजा रानी टू लिखा रिवैल, राजा रानी टू रिवैल 1333667 एंड 2000 दैट इज loss transferred, loss on revalue transferred.
लॉस ट्रांसफर्ड या लॉस ऑन रिवैल ट्रांसफर्ड, लॉस ऑन रिवैल ट्रांसफर्ड या लॉस ट्रांसफर्ड, ठीक है, गॉट इट। उसके बाद सेवेंथ एंड द लास्ट एंट्री, ये अब तक के समय नहीं आता था, ये पहली बार आ रही है। राजा कैप टू रानी कैप, हाँ ये वाली, ये कभी आएगी प्रोपोर्शनेट कैपिटल के वक्त ही आएगी। इसलिए अगर आपको याद होगा मैंने बताया था जब भी प्रोपोर्शनेट कैपिटल का एडजस्टमेंट रहेगा तब डायरेक्टली क्वेश्चन में से जर्नल नहीं कर सकते आप, आपको लेजर बनाना ही पड़ेगा, कैपिटल अकाउंट तक बनाना ही पड़ेगा, तो ही आपको पता चलेगा कि भाई कितना आ रहा है डेफिसिट, कितना पैसा लेना बाकी। ओके तो लफड़ा है यहाँ पे, ऐसे समय जर्नल आ गया तो आपको लेजर करना ही पड़ेगा। तो ये लास्ट एंट्री है कैश अकाउंट डेबिट टू राजा कैप टू रानी कैप, कैश अकाउंट डेबिट टू राजा कैप टू रानी कैप 3333 1667, टोटल इज 5000। कैश टू राजा टू रानी, नरेशन लिखना है बीइंग डेफिसिट, इसका बराबर से लिखना, फर्स्ट टाइम लिखना नरेशन, बीइंग डेफिसिट इन पार्टनर्स कैपिटल रिसीव्ड आफ्टर प्रोपोर्शनेट कैपिटल एडजस्टमेंट, बीइंग डेफिसिट इन पार्टनर्स कैपिटल रिसीव्ड ऑन प्रोपोर्शनेट कैपिटल एडजस्टमेंट, ऑन प्रोपोर्शनेट कैपिटल एडजस्टमेंट आफ्टर प्रोपोर्शनेट कैपिटल एडजस्टमेंट, बीइंग डेफिसिट इन पार्टनर्स कैपिटल रिसीव्ड ऑन प्रोपोर्शनेट कैपिटल एडजस्टमेंट। You also write being deficit in partner's capital received to make the capitals proportionate. You can also write being cash received from partner to make the capital proportionate. Cash received from partner to make the capital proportionate. Deficit received on proportionate capital adjustment. Deficit received on proportionate capital adjustment. Is this clear? ये एक extra entry घुस गई यहाँ पे। ओके okay, जिसके वजह से आपको पूरा सम करना पड़ेगा, आप खाली नोट बना के काम नहीं चला सकते, समझाइए। बढ़ो आगे, नेक्स्ट सम पे आ जाओ, सम नंबर 30th सम हो गया अपना, सम नंबर 30 नहीं हुआ, सम नंबर 30 ले लो सब लोग, ऑल ऑफ यू टेक सम नंबर 30 पार्टनर्स के नाम देख लो, रमीला उर्मिला एंड शर्मिला, सो रमीला उर्मिला एंड शर्मिला आर डूइंग सम नंबर 30, रमीला उर्मिला शर्मिला, ओके। व्हाट इज द डेट ऑफ बैलेंस शीट, अपनी बैलेंस शीट की डेट क्या होगी, वन सिक्सटीन, इज दैट राइट, 1116 होगी, ऑल ऑफ यू गॉट दिस। हेलो, उसके बाद कैश है कि बैंक है, क्वेश्चन में जरा पढ़ लो ध्यान से एकदम, कैश अकाउंट बनाना है कि बैंक अकाउंट बनाना है, तो कैश अकाउंट, कैश अकाउंट बनाना, तो ये तीनों काम खत्म। फर्स्ट स्टेप, व्हाट इज योर फर्स्ट स्टेप, स्टार्ट विथ ओपनिंग बैलेंस, व्हाट इज द बैलेंस ऑफ कैश, राइट डाउन टू बैलेंस बीडी, कैश इज 22500, got it, balance of goodwill to diya nahi hai, go to capitals, buy balance bd, capital of Ramila and Urmila are 30,000 and 16,000, 30 and 16, first step done. What is the second step? Reserves, so buy reserve on the credit side of capital, as they increase the capital, buy reserve, which ratio? Old ratio. Old ratio. What is the old ratio? Check on top.
रमीला एंड उर्मिला के बीच का 3:1 तो 4000 को 3:1 में करना है सो दैट इज 3000 एंड 1000 इज दैट क्लियर 3000 एंड 1000 गॉट इट देन आफ्टर रिजर्व्स लॉसेस वगैरह कुछ नहीं है मूव टू द थर्ड स्टेप व्हाट इज द थर्ड स्टेप Just a second. One minute. Actually, ये सब में goodwill का case दूसरा है. Don't take this sum. One minute. Stop. One minute. We have done sum number 25 नहीं किया ना take sum number 25 इसमें अगर आपके पास columns है तो दूसरे में कर सकते हो ये करना ही है sum अपने को but अगर cancel कर दोगे तो cancel करके कर दो okay sum number 25 case of goodwill है ना वो sum में third case था अपने को करना तो है have ready-made columns then no problem otherwise दूसरा सम करना है सम नंबर 25 करना है वो सम का जर्नल के लिए जगह चुनना है कौन सा ये वाला सम का नहीं हां नहीं सम नंबर 25 वी आर डूइंग सम नंबर 25 सॉरी सम नंबर 25 मार्क करना स्टार मार्क करना वेरी इंपॉर्टेंट सम नंबर 25 सम नंबर 25 चंदा बिजली एंड बादल वी आर डूइंग चंदा बिजली एंड बादल ठीक है ये अभी तक का सभी सम का समरी है सम नंबर 25 अभी तक हमने जो जो सीखा है ऑल द प्रॉब्लम्स का समरी है इट्स लाइक अ रिवीजन सब डिफरेंट एंट्रीज कवर्ड है एक सम में स्टार मार्क करना चंदा बिजली एंड बादल चंदा बिजली एंड बादल देखो क्वेश्चन पढ़ो और मुझे बताओ व्हाट विल बी द डेट ऑफ बैलेंस शीट अपना डेट ऑफ बैलेंस शीट क्या होने वाला 1716 होगा 1716 होगा बिकॉज द ईयर एंडेड ऑन 30th जून सो इट वुड बी 1716 राइट दैट कैश है कि बैंक है तो आई थिंक इट इज बैंक क्वेश्चन में दिया हुआ है बैंक ठीक है ओके चंदा बिजली वेरी इंपॉर्टेंट सम समराइजेशन ऑफ ऑल द सम्स टिल डेट ऑफ एडमिशन ओके 25 चंदा बिजली एंड बादल नाउ फर्स्ट स्टेप दैट्स योर ओपनिंग बैलेंस बैंक बैलेंस लिख दो 20,000 बैंक बैलेंस लिख दिया 20,000 बैलेंस इन कैपिटल लिख दो चंदा एंड बिजली का 60-40 Then you got second step that is reserves or losses. Karuna, start all set. Chalo. Opening balance, likh diya dono ka, reserves and losses. Do you have any reserves or losses in the balance? Yes, we have. General reserve you got. अब ऊपर पढ़ो फर्स्ट लाइन पे चंदा एंड बिजली आर पार्टनर शेयरिंग प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इक्वली तो व्हाट्स योर ओल्ड रेशियो 1:1 तो ये जनरल रिजर्व किस में डिस्ट्रीब्यूट करना है आपको 1:1 में करना है ओल्ड रेशियो 1:1 सो आई थिंक 10,000 वुड बी 5,000 एंड 5,000
don't have any losses on the asset side, so you move ahead. Don't have any losses on the asset side, so you move ahead. Barabar hai? Third step, that is capital. Read about capital. How much capital is brought in by Badal? 50,000. First line pe diya hua hai. Badal's capital is 50,000. Entry aapko maloom hai. Bank to Badal's cap. Bank to Badal's cap 50,000. Aur Badal's cap mein aayega by bank 50,000. Badal's cap में आएगा by bank 50,000. Got it? Bank में to Badal cap में by bank. Bank to Badal capital. पैसा आ गया, bank debit मतलब पैसा आया. Bank का debit मतलब receipt. Credit मतलब payment. Capital credit हुआ मतलब बढ़ा. Asset बढ़ा, पैसा बढ़ा और capital बढ़ा. Fourth step is goodwill. Check about goodwill, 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 goodwill. Which case? Case 2. Second case. All of you are able to identify second case. Read. What have they given? 1/4 share. Usko mil raha hai. Or 20,000 share of goodwill aa raha hai. The old partner decided to withdraw the goodwill. It is case 2. How many entries? Case 2. 3 entries. First entry kya hoga? You should be able to do that now. Bank to goodwill. Bank to goodwill would be how much? 20,000, you got that? He's bringing 20,000 as goodwill. Bank mein 2 goodwill, goodwill mein kya aayega? Buy back. Bank mein 2 goodwill mein buy back. Theek hai? Then distribute karna hai na. So goodwill mein kisko distribute hoega? Chanda and Bijli. Goodwill to Chanda to Bijli cap. Which ratio? $1 million question. 3:2. Sacrifice ratio. I think sacrifice ratio is same as old ratio, right? 1 is 4. No, it is given. 3:2. Dikha aapko? Haan. Okay. Baaz ki nazar. Chite ki jaal, baaz ki nazar. Bajirao ki talwar. Yahan pe baaz ki nazar zaruri hai aapko. Second line pe 3:2. Barabar hai? 3:2. Kaise pata chala 3:2? Read that point, all of you. He will bring rupees 50,000 as his capital for 1/4 share in the profits, which he will acquire from Chanda and Bijli in the ratio of 3:2. Mila? So Badal ko jo share mil raha hai, wo Chanda aur Bijli se 3:2 mein mil raha hai. So what is 3:2? That's the sacrifice ratio. So here the old ratio and the sacrifice ratio are different. They are not same. You got it? सैक्रिफाइस रेशियो के बारे में कुछ नहीं दिया होता तो हम लोग अज्यूम करते कि वो ओल्ड रेशियो जैसा है, बट यहाँ पे तो दिया हुआ है. तो 3:2 में करना है, बी अलर्ट करो. 3:2 में डिवाइड, आई थिंक 12,000 और 8,000 आ रहा है ये आपको. गेट इट एज 12,000 एंड 8,000, इज दैट राइट? ओके. वी गुडविल में टू चंदा एंड टू बिजली, तो चंदा बिजली में क्या आएगा? तो बाय गुडविल 12,000 जाएगा चंदा को, 8,000 जाएगा बिजली को. चंदा और बिजली की चांदी हो गई, बैठे बैठे पैसे मिल गए. नाम डेवलप किया था इसके वजह से, ऑब्वियसली नाम की वजह से प्रॉफिट्स थे, प्रॉफिट्स की वजह से पैसे मिले. अब What happened suddenly? जी आशा, my net was unstable for the moment. अच्छा, ओके. तो पिछला रिकॉर्डिंग रहेगा कि चला जाएगा अभी? I don't know. चलो देखते हैं. Even I don't know. We'll see it in the next lecture. Let me know after the lecture if it is getting processed. Yes, sir. Huh? Otherwise, I'll tell anyone to record in the second batch. समझा, ये छह पोस्टिंग्स, तीन एंट्रीज. ऑल ऑफ यू कंफर्टेबल नाउ? गुडविल केस 1, केस 2.
cash to goodwill, goodwill to old partner, sacrifice ratio and old partner to cash. Okay, yeah, withdraw कर लिया आपने, old partner to bank, bank में buy old partner. Go to revaluation, fifth step. Check revaluation का क्या दिया, first point हो गया हमारा, second point भी हो गया हमारा. Third point, the value of plant and machinery decreased by 20%. What is the original value? Plant and machinery का original value was 50,000. Decreased by 20%, less revalue 20%. खुद से आना चाहिए अभी ये. Try करना है सबको. This comes to 40,000. And revalue debit side आ जाएगा to plant and machine. To plant and machinery. That would be 10,000. बराबर है 50,000 का 20% दैट इज 10,000. देन क्लोजिंग स्टॉक्स वेर अंडर वैल्यूड बाय 5,000. व्हाट विल यू डू अंडर वैल्यूड बाय 5,000? ऐड 5,000. ऐड 5, इंक्रीज बाय 5, पास्ट टेंस है, कम गलती से कम बताया, अभी बढ़ाना. 45 का अभी बना दो आप 50,000. ऐड रिवैल्यूएशन 5,000. ये हो जाएगा 50, एसेट बढ़ा तो फायदा हुआ, तो रिवैल क्रेडिट साइड बाय स्टॉक 5,000. इज दैट क्लियर? देन 50% ऑफ द क्रेडिटर्स आर पेड 18,000 इन फुल सेटलमेंट. 50% ऑफ द क्रेडिटर्स आर पेड 18,000 इन फुल सेटलमेंट. पहले पढ़ो क्रेडिटर कितना है इन द बैलेंस शीट. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ क्रेडिटर्स? 40,000. लिख दो वर्किंग नोट में, बनाओ सब लोग 40,000. क्या आपने पूरा क्रेडिटर पे किया है कि 50% को पे किया? 50%. तो आधा कितना होता है? व्हाट इज 50% ऑफ 20,000? बराबर है. So, आधे क्रेडिटर्स को आपने पे ऑफ किया है. कितना पे ऑफ किया है? पेड ऑफ सेटल्ड 18,000. मतलब 2,000 ज्यादा कि कम? कम दिया तो डिस्काउंट रिसीव्ड. तो ये डिस्काउंट रिसीव्ड, तो फायदा हुआ कि नुकसान? लायबिलिटी कम हो गई 2,000. लायबिलिटी कम हो गई, पहले 20 का 18 बनाना है. लायबिलिटी कम हो गई तो फायदा कि नुकसान? गेन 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 गेन. तो किधर जाएगा रिवैल में? क्रेडिट साइड लिख दो. पहले 20 का क्रेडिटर को 18 बनाओ, बाद में पे ऑफ करो. तो रिवैल का क्रेडिट साइड बाय क्रेडिटर, बाय क्रेडिटर 2000. एक्चुअल एंट्रीज क्रेडिटर टू डिस्काउंट रिसीव, बट यहाँ पे डिस्काउंट रिसीव का अकाउंट नहीं बता. क्रेडिटर टू डिस्काउंट रिसीव टू पीएनएल, तो यहाँ पे डिस्काउंट रिसीव कट एंड डायरेक्टली क्रेडिटर टू पीएनएल एडजस्टमेंट. पीएनएल एडजस्टमेंट में बाय क्रेडिटर, डिस्काउंट रिसीव्ड ही है, खाली हम लोग डायरेक्टली लिख रहे हैं बाय क्रेडिटर, डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट यूज नहीं करते. अच्छा ये तो हो गया 20 का, हो गया 18. अभी आपको पे ऑफ करना है. व्हाट इज द एंट्री टू पे ऑफ अ लायबिलिटी? क्रेडिटर्स टू कैश. क्रेडिटर्स टू कैश, क्रेडिटर्स टू कैश. तो अभी इधर पोस्टिंग कैसे होता है? क्रेडिटर्स में टू कैश और कैश में बाय क्रेडिटर. बट डू यू हैव क्रेडिटर्स अकाउंट? नो. डू यू हैव कैश अकाउंट? बैंक अकाउंट तो है अपने पास. इसमें करना है क्रेडिटर्स में टू बैंक, और बैंक में क्या आएगा? बाय क्रेडिटर. कितना आएगा बाय क्रेडिटर? 18,000, क्योंकि ये आपने पे ऑफ किया. अब क्रेडिटर में क्या होगा? ये बढ़ेगा क्रेडिटर के कम हो जाएगा? कम कम हो जाएगा. तो अल्टीमेटली क्रेडिटर बचा कितना? देखो 20,000. कितने का क्रेडिटर बचा है अभी आपके पास? ये बच गया है 20,000. ये कहां जाएगा बचा हुआ क्रेडिटर? जो क्रेडिटर को पैसा दे दिया, क्या वो बैलेंस शीट में दिखेगा? समझा? 20,000 में से 2,000 डिस्काउंट और 18,000 पे, मतलब पूरा 20 इज गॉन, बचा हुआ 20 विल गो इन द बैलेंस शीट. तो बैलेंस शीट में लिख देने का क्रेडिटर डायरेक्टली 20,000. बैलेंस शीट में लिख देने का क्रेडिटर डायरेक्टली 20,000. गॉट इट? डायरेक्टली 20,000. डायरेक्टली 20,000. अंडरस्टूड? व्हाट इफ क्रेडिटर पे ऑफ के जगह क्रेडिटर टेकन ओवर होता?
चंदा ने क्रेडिटर को टेक ओवर कर, तो एंट्री क्या बन? क्रेडिटर्स टू कैपिटल, क्रेडिटर टू चंदा कैपिटल, लायबिलिटी टू कैपिटल। फिर भी क्रेडिटर तो जाता है बिजनेस में से, माइनस ही करना है, बट एंट्री कहाँ दिखती? चंदा के कैपिटल में दिखती, बाय क्रेडिटर। इंस्टेड ऑफ कैश, चंदा के कैपिटल में दिखती, बाय क्रेडिटर। क्रेडिटर को पेड ऑफ है, मतलब कैश या लायबिलिटी टू बैंक, पैसा गया, और टेकन ओवर मतलब लायबिलिटी घटेगी और कैपिटल बढ़ेगा, समझा? लायबिलिटी टू पार्टनर्स क्या है? आगे हो गया, बिल्स बिकॉज़ ना रिटायर्ड फॉर